Good morning, students. Yesterday we have studied about the nutrition. Nutrition, its types, and nutrition in amoeba. Today we'll study about the nutrition or digestion in the human beings. So, first we will define what is digestion. Digestion is a process in which complex molecules like the carbohydrate, protein and fats break down into the simpler molecules or simpler compounds like the carbohydrate into the glucose, fructose and so on, proteins into the amino acids, fat into the fatty acid and glycerol, nucleic acid into their nucleotides and nucleosides. Digestion is the breakdown of complex molecules like the carbohydrate, fats, proteins into the simpler molecules like the glucose, fructose, etc., and proteins into the polypeptides and amino acids, as well as fat into the fatty acid and glycerol, and nucleic acid converts or breakdowns into the nucleosides. So from where first digestion takes place? Actually, in human beings, digestion takes place in the various organs. The whole digestion completes into the alimentary canal. Human beings में जो digestion का process होगा वो एक alimentary canal में और different organs में different types से digestion होगा. So we will study whole the digestion in the human beings in the various organs. Okay. So the first digestion takes place from the mouth. Mouth have the three part. What? Teeth, tongue and salivary glands. What? Teeth, tongue and salivary gland. So first we'll know what is the teeth, its type, its nature and its function. Teeth, ये calcium का बना एक structure होता है जिसका जो top होता है हम उसको crown कहते हैं. The top of a teeth is called the crown. जो बीच का portion होता है mid portion उसको हम कहते हैं neck, और जो lower portion होता है bottom portion उसको कहते हैं root. So root, neck and crown, there is a three part in the teeth. Teeth का जो outermost part होता है वो enamel की एक layer होती है जो world का सबसे hardest part होता है. It is the hardest part of the world in the human body, और ये prevent करता है teeth को sensation से, water के against और heat के against, cold के against prevent करता है sensation से. अब बात करते हैं teeth का nature. Human being का जो teeth होता है उसका nature होता है, this is the thecodont. The first nature is the thecodont. Thecodont means human being के जो दांत होते हैं वो एक गड्ढे में, जिसको मसूड़े कहते हैं, gums, उसमें धंसे रहते हैं. So nature is, first nature is the thecodont. The second is the diphodont. Dipho, di for two. It means it arises two times in the whole life. Human beings में जो दांत होते हैं वो जीवन में सिर्फ दो बार आते हैं. एक होते हैं milk teeth जिसकी संख्या 20 होती है, 20, और ये 5 से 6 साल तक आते आते ख़त्म हो जाते हैं. फिर इसको replace करता है permanent teeth जिनकी संख्या होती है
32. द नंबर ऑफ परमानेंट टीथ इज़ द 32. ओके, मैं आपको एक फार्मूला बता दे रहा हूँ, उस फार्मूले से आपको याद हो जाएगा व्हाट इज़ द फार्मूला ऑफ टीथ. सो हियर इज़ द वैकेंट प्लेस. यहाँ पर राइटिंग खराब होती जा रही है, चलिए ओके. ह्यूमन टीथ, चाइल्ड स्टेज, फार्मूला याद रख लो आप, आई सी पी एम. आई फॉर इंसीजर, सी फॉर कैनाइन, पी फॉर प्रीमोलर एंड एम फॉर मोलर. सो 2102, दिस इज द जीरो अपॉन 2102 मल्टीप्लाइड बाई 2. ओके, टू ये वन साइड का है, 213, 25, 5 एक साइड, 5 दूसरी साइड, तो 5 5 10 10 ऊपर और 10 नीचे. अगर मैं परमानेंट टीथ की बात करूं तो उसका फार्मूला होगा आई सी पी एम, जो होगा 2123 अपॉन 2123 इंटू 2/2. ओके, अब आप देख सकते हो 213 25 38, 8 वन साइड, अपर जा में एक साइड और अपर जा में दूसरी साइड, 8 8 16 16 अपॉन 16, और मिला के हो गया 32. सो द नंबर ऑफ द परमानेंट टीथ इज़ द 32. और आप देख सकते हैं एक दांत का स्ट्रक्चर अगर मैं जनरली देखूं तो ये होगा क्राउन, ये होगा नेक और ये होगा रूट. ओके, और जो अपर लेयर होगी वो होगी इनेमल लेयर. फाइन, तो अब आते हैं नेक्स्ट टंग. टंग का जो मेन फंक्शन होता है वो होता है फूड पार्टिकल्स को रोल करना, इसको एक शेप प्रोवाइड करना राउंड शेप में, जिससे खाने को निगलने में आसानी हो. इज इट क्लियर? और साथ साथ टंग के अपर पोर्शन पे और किनारों पर टेस्ट बड्स होते हैं जिनका फंक्शन होता है टेस्ट गेन करना. यहाँ पर कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जो उस केमिकल्स को रिसेप्ट करते हैं कि वो खट्टा है, मीठा है, तीखा है, उनको वो गेन करता है. जैसे आप देखोगे टीथ का जो अपर टिप होता है जो फ्रंट पे होता है वो मीठे को एक्सेप्ट करता है, टेस्ट करता है, जो उसके पीछे होता है वो तीखेपन को एक्सेप्ट करता है, जो नीचे के साइड होते हैं वो साल्ट को करते हैं, जो ऊपर साइड वो खट्टे को करते हैं. मैं आपको डायग्राम दिखा दे रहा हूँ जिससे आपको आसानी होगी. अब देखिए जो सबसे नीचे का पोर्शन सबसे पहला है वो स्वीट को करता है, अपर पोर्शन वो बिटर को करता है, जो अपर से सटे हुए टिप से जो दोनों किनारे हैं वो खट्टे को टेस्ट करते हैं, और जो अगला टिप है जो फ्रंट का टीथ है
टिप है उसके पास के एरिया साल्ट को टेस्ट करते हैं। ये हमारे टीथ का सॉरी टंग का स्ट्रक्चर है। इसके साथ साथ हम देखेंगे जो स्लेवरी ग्लैंड्स है माउथ में, उस स्लेवरी ग्लैंड से स्लाइवा का सिक्रीशन होता है। वो स्लाइवा थोड़ा सा एसिडिक नेचर का होता है जिसका पीएच 6.8 होता है, जिसको जॉइंटली हम कहते हैं स्लेवरी एमाइलेज एंजाइम जो कंटेन किया रहता है। और अगर उस स्लेवरी एमाइलेज का जो फंक्शन होता है वो होता है स्टार्च को ग्लूकोज में कन्वर्ट करना। क्या? स्टार्च को ग्लूकोज में कन्वर्ट करना। इट कन्वर्ट्स द स्टार्च इनटू द ग्लूकोज। अगर मैं इस स्लेवरी एमाइलेज को अलग अलग कर दूं तो ये वाटर कुछ साल्ट्स प्रेजेंट होते हैं इसमें। इसके अलावा इसमें टाइलिन एंजाइम होता है जो स्टार्च को कन्वर्ट करता है माल्टोज में। स्लेवरी एमाइलेज कन्वर्ट सॉरी टाइलिन कन्वर्ट्स द स्टार्च इनटू द माल्टोज। फर्दर माल्टेज एंजाइम कन्वर्ट द माल्टोज इनटू द ग्लूकोज। इसी वजह से डॉक्टर कहते हैं कि आप खाने को ज़्यादा से ज़्यादा चबाओ, क्योंकि खाने का सबसे पहले डाइजेशन स्टार्ट होता है माउथ रीजन से। जिस वजह से आप जितना चबाओगे खाने को, खाना उतना ही मीठा लगता है। इट मीन्स द फर्स्ट कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टेड इन द माउथ रीजन विद द हेल्प सलाइवा। एंड अपार्ट ऑफ द एमाइलेज स्लेवरी सलाइवा कंटेन्स द लाइसोजाइम दैट किल्स द बैक्टीरियाज एंड अदर पैथोजन दैट इंटर्स थ्रू द फूड पार्टिकल्स। एंड देयर इज अ म्यूसिन। म्यूसिन इज अ फॉर्म ऑफ म्यूकस दैट गिव्स द स्लीपरी कंडीशन टू द फूड पार्टिकल्स, जिससे खाने को सॉलो करने में निगलने में आसानी हो। अब माउथ से खाना पास करता है एसोफेगस में। एसोफेगस में एक कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन का मूवमेंट चलता है, एक फेजिक मूवमेंट चलता है जिसको हम कहते हैं पेरिस्टेटिक मूवमेंट। और इस पेरिस्टेटिक मूवमेंट की वजह से खाना स्टमक में इंटर करता है। स्टमक एक सिकल सेल हालो ऑर्गन्स होता है, ऑर्गन होता है जहाँ से HCl सिक्रीट होता है, म्यूकस सिक्रीट होता है, पेप्सिन एंजाइम सिक्रीट होता है। पेप्सिन नहीं कह सकते, हम कहते हैं पेप्सिनोजेन। पेप्सिनोजेन एंजाइम सिक्रीट होता है और वो पेप्सिनोजेन एंजाइम HCl के एसिडिक पीएच पे कन्वर्ट होता है एक्टिव पेप्सिन में। दैट ब्रेक्स डाउन द प्रोटीन मॉलिक्यूल्स एंड माना जाता है कि रेनिन एक एंजाइम है जो स्टमक में सिक्रीट होता है, लेकिन ह्यूमन बीइंग में ये सिर्फ और सिर्फ इन्फेंट में सिक्रीट होता है। वो बच्चे जो जन्म लेते हैं और वो सिर्फ माँ के दूध पर डिपेंड करते हैं, उनमें रेनिन का सिक्रीशन होता है। स्टमक में खाना एटलीस्ट 4 घंटे तक रुकता है, जहाँ पर HCl का फंक्शन होता है। ये जो भी फूड पार्टिकल्स हमने इनगल्फ किया, जो अंदर आया वो उसको गलाता है, उसको काइम में कन्वर्ट करता है। साथ साथ कुछ जो प्रोटीन्स होते हैं वो पेप्सिन के प्रेजेंट में प्रोटियोसिस और पेप्टॉन में कन्वर्ट होते हैं। अगर रेनिन का सिक्रीशन होता है तो वो जो मिल्क का केसिन प्रोटीन होता है, इट कन्वर्ट्स द केसिन प्रोटीन इनटू द कैल्शियम पैरा कैसिनेट एंड म्यूसिन। इट रिड्यूसेस द एसिडिक इफेक्ट ऑफ द गैस्ट्रिक जूसेस।
एंड ऑल्सो म्यूसिफाइड द फूड एंड फॉर्म द लेयर ऑफ म्यूकस ओवर द फूड एंड नाउ इट इज कॉल्ड द काइम. इज इट क्लियर? When the mucus covers the food particles, it called thus. This food is called the chyme. Okay. अब बात करते हैं स्टमक से खाना जो डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स है वो फर्दर मूव करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में. स्मॉल इंटेस्टाइन ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है. इसकी टोटल लेंथ 6 मीटर होती है. द टोटल लेंथ ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन इन ह्यूमन बींग्स इज 6 मीटर. इट हैव द 3 पार्ट्स डियोडिनम जियोजिनम एंड इलियम. And duodenum is the part of the intestine, small intestine, that present outside of the large intestine. Small intestine का लगभग 2/3 part वो large intestine के अंदर cover होता है और लगभग 1/3 part बाहर होता है small large intestine के ऊपर, जहाँ पर liver, गाल ब्लेडर और पैंक्रियास से सिक्रीट होने वाले जूसेस आकर मिक्स होते हैं. हियर वी कैन सी दिस इज द mouth region. This is the esophagus. This is the liver. This is the gallbladder. ये जो आप येलो कलर का देख रहे हैं ये है पैंक्रियास. और यहाँ पर लीवर, गाल ब्लेडर और पैंक्रियास से जो जूस सिक्रीट होता है वो सबसे मेजर रोल प्ले करता है डाइजेशन में. तो पहले हम बात कर ले लीवर को. लीवर इज एन एसेसरी डाइजेस्टिव ग्लैंड. ये आप डाइजेशन में आप देखोगे ये एलिमेंट्री कैनाल का हिस्सा नहीं है, बट इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द डाइजेशन. अब बात करते हैं कि व्हाट इज द मेन रोल ऑफ लीवर. ऐसे लीवर तो इज एन इम्पॉर्टेंट ऑर्गन इन द डाइजेस्टिव सिस्टम. सबसे पहला लीवर तो जो एक्सेस ग्लूकोज होता है बॉडी में उसको कन्वर्ट करता है ग्लाइकोजन में. साथ साथ ये हिपेरिन हार्मोन का सिक्रीशन करता है जो ब्लड में मिक्स करता है. इसकी वजह से ब्लड वेसल्स के अंदर जमता नहीं है. इसके बाद ये फाइब्रिनोजन प्रोटीन को फॉर्म करता है जो ब्लड कोगुलेशन में मदद करता है. साथ साथ लीवर ये डीएमिनेशन करता है. साथ साथ ये विटामिन ए, विटामिन सी एंड विटामिन डी का कलेक्शन करता है. साथ साथ हमारे बॉडी में जो आरबीसी किल हो जाते हैं, आरबीसी को ये उसमें से जो हीमोग्लोबिन होता है उसको फर्दर तोड़ता है हीम एंड ग्लोबुलिन में, एंड ग्लोबुलिन को फर्दर वो ब्रेकडाउन करता है बाइलरुबिन, बाइलविल्डिन और यूरोक्रोम में, जिसमें से वो बाइलरुबिन और बाइलविल्डिन को वो छोड़ देता है गॉलब्लैडर में, बनाता लीवर है, कलेक्ट गॉलब्लैडर में होता है जिसको हम कहते हैं बाइल जूस, और यूरोक्रोम को फर्दर वो रिड्यूस करता है बॉडी से यूरिन में मिक्स करके, जिस वजह से यूरिन का कलर पेल येलो होता है, हल्का सा येलो कलर में आता है. इसके साथ साथ ये जो
अमोनिया होता है उसको कन्वर्ट करता है यूरिया, जो यूरिनरी सिस्टम के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है। ये ब्लड के टेम्परेचर को भी मेंटेन करता है। इसके साथ साथ ये जो एक्स्ट्रा जो ग्लूकोज होता है, ग्लाइकोजन होता है, उसको कन्वर्ट करता है वो फैट में भी। तो लीवर के बहुत फंक्शन है, इट इज़ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी। अब अगर मैं बात करूं पैंक्रियास, सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ पैंक्रियास? पैंक्रियास से एंजाइम निकलता है ट्रिप्सिन, और जो प्रोटीन्स और पेप्टोन्स को फर्दर कन्वर्ट करता है पॉलीपेप्टाइड्स एंड अमीनो एसिड्स में। हियर वी कैन सी ओके, फैट को फर्दर तोड़ता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में। इन द प्रेजेंस ऑफ लाइपेज इट कन्वर्ट्स द फैटी एसिड फैट इनटू द फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल। और ये जो बाइल जूस है, ये बाइल जूस, ये काइम जो स्टमक से जो फूड पार्टिकल्स ड्यूडेनम में इंटर करता है वो उसके एसिडिक नेचर को कन्वर्ट करता है, मतलब न्यूट्रलाइज करता है। साथ साथ ये वाटर जो होता है वो काइम के साथ रिएक्ट करके इमल्सन बनाता है, झाग, और इस प्रोसेस को कहते हैं इमल्सिफिकेशन। सो इमल्सिफिकेशन फिकेशन टेक्स प्लेस इन द ड्यूडेनम। इज इट क्लियर? नाउ द डाइजेस्टेड फूड मटेरियल फ्रॉम द ड्यूडेनम मूव टूवर्ड्स द जियोजिनम एंड फर्दर टू द इलियम। अब देखेंगे यहां पर जो ऊपर का जो सी शेप होता है स्ट्रक्चर उसको हम कहते हैं ड्यूडेनम, जो लार्ज इंटेस्टाइन के ऊपर है। मिड पोर्शन में जियोजिनम और लास्ट पोर्शन जो लार्ज इंटेस्टाइन से कनेक्ट होता है उसको कहते हैं इलियम। यहाँ पर जियोजिनम में और भी एंजाइम्स का सिक्रेशन होता है जो फर्दर डाइजेशन को कंप्लीट करते हैं, लाइक सुक्रेज। वी आर मेंशनिंग हियर ओके, एंजाइम्स इन जियो जिनम। सुक्रेज ये कन्वर्ट करता है सुक्रोज को ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज में। नेक्स्ट एंजाइम इज द माल्टेज, ये कन्वर्ट करता है माल्टोज को टू ग्लूकोज में। नेक्स्ट वन इज द
इरेप्सिन, ये कन्वर्ट करता है पेप्टेन को अमीनो एसिड में। लैक्टेज, ये लैक्टोज को कन्वर्ट करता है ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में। और एक और होता है लाइपेज, ये कन्वर्ट करता है फैट को फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में। ओके, नाउ ये हो गया डाइजेशन इन स्मॉल इंटेस्टाइन ड्यूडिनम एंड जियोजिनम में। अब देखेंगे इलियम में फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिसमें ब्लड वेसल्स अंदर होते हैं, वहाँ पर इन डाइजेस्टिव फूड मटेरियल्स का एब्जॉर्प्शन होता है विद द हेल्प ऑफ डिफ्यूजन। डिफ्यूजन कहता है मूवमेंट ऑफ आयनर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम द हायर कंसंट्रेशन टू द लोअर कंसंट्रेशन। तो जो वहाँ की जो ब्लड वेसल्स होती हैं वहाँ पर बॉडी में उसमें एनर्जी की नीड होती है टू परफॉर्मिंग द डिफरेंट फंक्शंस, तो ब्लड में एनर्जी का लेवल हमेशा कम बना रहता है और उस समय हमारे इंटेस्टाइन में इस जितने भी अमीनो एसिड्स हैं ग्लूकोज फ्रक्टोज सुक्रोज फैटी एसिड ग्लिसरॉल इनकी हमेशा अधिकता रहती है देन द ब्लड। सो मूवमेंट ऑफ द आयंस एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ दिस सिंपल मटेरियल्स फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन टू द ब्लड। तो यहाँ पर इलियम में जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिनको विलाई कहते हैं, ये फूड मटेरियल्स को एब्जॉर्ब करते हैं और यहाँ तक पूरे और पूरे खाने का डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अब खाने का डाइजेशन नहीं होगा। सो डाइजेशन स्टार्ट्स फ्रॉम द माउथ टू द स्मॉल इंटेस्टाइन। अब खाना पास करता है लार्ज इंटेस्टाइन में। नाउ इन लार्ज इंटेस्टाइन वी कैन सी हियर, लार्ज इंटेस्टाइन ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है, सीकम कोलोन एंड रेक्टम। सीकम इज द पार्ट ऑफ द लार्ज इंटेस्टाइन, इसकी जो पूरी होल लार्ज इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है वो होती है 1.5 मीटर। टोटल होल एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ होती है 9 मीटर, जिसमें से 6 मीटर की लेंथ होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, 1.5 मीटर की लेंथ होती है लार्ज इंटेस्टाइन की और 1.5 मीटर की जो लेंथ होती है माउथ से लेकर स्टमक तक, ये पूरी लेंथ होती है 1.5 मीटर होल ट्यूब की लंबाई। अब बात करते हैं इलियम से जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स होते हैं वो इंटर करते हैं सीकम में। सीकम कोलोन देन रेक्टम। अब सीकम का जो लोअर पार्ट होता है उसको कहते हैं वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, जिसको हम जनरल भाषा में अपेंडिक्स भी कहते हैं। यहाँ पर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो इन अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स को फर्दर वो डाइजेस्ट करते हैं वो अपने यूज़ के लिए, उसको हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलता उससे, बस वो उन खानों को सड़ने से बचा लेते हैं। और फर्दर सीकम से पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट के थ्रू फूड पहुंचता है कोलोन में
कोलन से मूव करता है रेक्टम में, और फर्दर रेक्टम से वो एनस के थ्रू बाहर डिस्चार्ज कर दिया जाता है थ्रू द फीकस, फीकल मटेरियल। और इस प्रकार हमारा जो डाइजेशन होता है वो कंप्लीट हो जाता है। एक बार मैं फिर से बता दूं, द होल लेंथ, वी समराइज द डाइजेशन, द होल लेंथ ऑफ द एलिमेंट्री कैनाल इज 9 मीटर, फ्रॉम विच 1.5 मीटर इज द फ्रॉम माउथ टू द स्टमक, 6 मीटर इज स्मॉल इंटेस्टाइन एंड 1.5 मीटर इज द लार्ज इंटेस्टाइन। द फर्स्ट डाइजेशन टेक्स प्लेस इन द माउथ वेयर द 3 पेयर ऑफ द सलाइवरी ग्लैंड्स, टंग एंड टीथ प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल फॉर द डाइजेशन ऑफ द फूड। आफ्टर दैट फ्रॉम द ऑसोफेगस द फूड पार्टिकल्स मूव टूवर्ड्स द स्टमक थ्रू द पेरिस्टैटिक मूवमेंट। हेयर सिक्रीशन ऑफ द SCL, म्यूसिन, पेप्सिनोजेन एंड रेनिन टेक्स प्लेस, रेनिन इन केस ऑफ ओनली द इन्फेंट। SCL खाने को गलाता है, पेप्सिनोजेन SCL के एसिडिक pH पे, जिसका एसिडिक pH 1.5 to 2.5 होता है, उस pH पे कन्वर्ट होता है एक्टिव पेप्सिन में, जो ब्रेक करता है प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में। और म्यूसिन एक लेयर बनाता है जिस जो काइम होता है उसका इमल्सिफिकेशन करता है, और ये खाना नीचे पहुंचता है, सॉरी वो उस खाने को काइम में कन्वर्ट करता है। और फर्दर ये फूड ड्यूडिनम में आता है जो लार्ज इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है। यहाँ पर लीवर, बाइल, गॉल ब्लैडर और पैंक्रियास से निकलने वाले जूसेस आकर मिक्स होते हैं जिसको डाइजेस्ट करते हैं। फर्दर डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स पहुँचते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडिनम में, जहाँ पर 5 एंजाइम्स का सिक्रीशन होता है, जिनका एक कोड भी है SMELL, स्मेल। वी कैन फॉर्म एज ए कोड SMELL, एस फॉर सुक्रेस, एम फॉर माल्टेज, ई फॉर इरेप्सिन, एल फॉर लैक्टेज एंड एल फॉर लाइपेज। और एज सब में सफिक्स लगा जो जिसमें वर्क करता है, जैसे सुक्रेज सुक्रोज पे वर्क करता है जो तोड़ता है सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में, लैक्टोज को लैक्टेज एंजाइम कन्वर्ट करता है ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में, ऐसे ही माल्टेज माल्टोज को कन्वर्ट करता है 2 मॉलिक्यूल से ग्लूकोज में, चूँकि ये तीनों डाइसेक्राइड्स हैं। और जो लाइपेज होता है वो इमल्सीफाइड फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करता है, इरेप्सिन जो प्रोटीन्स और पेप्टोन्स होते हैं उसको अमीनो एसिड में कन्वर्ट करता है। फर्दर ये खाना इलियम में एब्जॉर्ब होता है फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस में, जिसको माइक्रोविलाई कहते हैं, और माइक्रोविलाई से फिर एक खाना पहुंचता है सीकम में, जहां पर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो इस अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स को एब्जॉर्ब कर डाइजेस्ट करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। ऐसे बैक्टीरियाज को सिम्बियोटिक बैक्टीरियाज कहते हैं, चूँकि वो हमारे साथ रहते हैं, वो हमारे हेल्प करते हैं इस डाइजेशन प्रोसेस में। फर्दर खाना अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स पहुँचता है कोलोन देन रेक्टम। यहाँ पर एक काम होता है, जो एक्सेस वाटर होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू एब्जॉर्व कर लिया जाता है, वहाँ पर जो ब्लड वेसल्स होते हैं वो फूड उस वाटर को एब्जॉर्व कर लेते हैं, साथ साथ जो हम दवा खाते हैं उस दवा का एब्जॉर्प्शन भी लार्ज इंटेस्टाइन में ही होता है। और फर्दर ये अंडाशय फूड मटेरियल रेक्टम देन एनस के थ्रू बाहर जाता है, एंड इस तरह ह्यूमन मिक्स में डाइजेशन प्रोसेस कंप्लीट होता है। और इसी डाइजेस्टिव फूड मटेरियल्स का यूटिलाइज होता है एनर्जी प्रोडक्शन में हमारे सेल्स के माइटोकॉन्ड्रिया में, जो हम पढ़ेंगे रेस्पिरेशन में। ओके, थैंक यू क्लास।